नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र सिंह राजपूत और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राजपूत टेक्निकल। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सीलिंग फैन के इंस्टॉलेशन के बारे में बताने वाले हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि नए वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जब हम सीलिंग फैन को लेके आते हैं तो उसके बॉक्स के अंदर कुछ इस प्रकार से एसेसरीज और सीलिंग फैन मोटर ये सब सामग्री रहती है। तो जो मोटर रहती है उसमें कनेक्शन वगैरह किए हुए रहते हैं और ऐसी शाफ्ट रहती है, दो कैनोपी रहती है, एक अपर और एक लोअर कैनोपी, और सीलिंग फैन की ब्लेड रहती है और ये क्लैंपिंग वगैरह, स्क्रू और पिंस वगैरह, वॉशर, नट बोल्ट, ये सब चीज़ें रहती हैं। तो उनके लिए हमें कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, स्क्रू ड्राइवर वगैरह, नोज प्लायर, प्लायर और स्पैनर, कटर वगैरह। यहाँ हमें सप्लाई के वायर लगाने पड़ते हैं। तो और सबसे पहले हम इस रॉड को लगाते हैं। यहाँ से हम इसको वायर को इसमें डाल लेते हैं। ये जो कुशन है यहाँ से इस प्रकार से हम वायर को इसमें ऐसे अंदर डाल लेंगे। इस प्रकार से हमने इसमें वायर डाल दिया है। उसके बाद फिर यहाँ पे हम इस शाफ्ट को ऐसे करके यहाँ लगाएंगे, यहाँ इसके नट बोल्ट लगाएंगे। तो इसको हम निकाल लेते हैं। ये सेफ्टी पिन है। बोल्ट में ऐसे वॉशर यहाँ पे लगा लेंगे। इसके बाद इसे लगाएंगे। ये स्प्रिंग वॉशर है। फिर यहाँ पे नट लगाएंगे। नट को स्पैनर से हम टाइट कर लेंगे अच्छी तरह से। प्लायर की भी हेल्प लेंगे, नोज प्लायर की। इस तरीके से अच्छे से हम इसे टाइट करेंगे ताकि ये लूज ना रहे। इसके बाद ये जो सेफ्टी पिन है इसे हम लगाएंगे यहाँ पर। इसको इस प्रकार से पिन लगाने के बाद इसको फैला देंगे। इस प्रकार से पिन को ऐसे इस प्रकार से फैला देते हैं जिससे ये निकले नहीं वापस। इसके बाद में यहाँ हम लोअर कैनोपी डालेंगे। ये कैनोपी है, इसको डालेंगे। इस प्रकार से यहाँ से ऐसे करके कैनोपी को हम डालेंगे। इसमें ये लॉकिंग सिस्टम है। कुछ कैनोपी में यहाँ पे स्क्रू दिया रहता है जिसे हमें फिर यहाँ पे इसको स्क्रू ड्राइवर से टाइट करना पड़ता है। तो इसमें लॉकिंग सिस्टम दिया हुआ है। तो अभी हम इसको इसी प्रकार से लूज रखेंगे। इसके बाद ये वायर का हम यहाँ पे कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये रनिंग और ये कॉमन,
ये 2 पॉइंट रहते हैं, यहाँ पे हम सप्लाई देते हैं। तो एक वायर हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे और दूसरा वायर हम यहाँ नीचे कनेक्ट करेंगे। इस प्रकार से हम ये सप्लाई देंगे। इस प्रकार से हमने इसको टाइट कर लिया अच्छी तरह से। ये हमारे कनेक्शन हो गए। इसको हम थोड़ा ऊपर खींच लेते हैं। इसके बाद में एक कैनोपी को हम वापस नीचे की ओर, इससे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके रखना रहता है। यदि ये ज़्यादा नीचे हो जाएगा तो जब ये फ़ैन घूमेगा तो ये इससे घिस जाएगा और आवाज़ भी करेगा, और ये धीरे धीरे करके ये भी घिस जाएगा और फ़ैन को भी डैमेज करेगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा, जब भी लगाएं तो थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करके इसे लगाएं। इसके बाद में अब अपर वाली कैनोपी हम इसमें फिट करेंगे। तो इसको इस प्रकार से इस प्रकार से आएगी ये देखिए। इसके बाद यहाँ पर जो है ये वाला क्लैंप आएगा। इसको निकाल लेते हैं। वॉशर लगाने के बाद फिर हम इसको बोल्ट को इस प्रकार से लगाएंगे। उसके बाद में इसको लगाएंगे क्लैंप को, फिर स्प्रिंग वॉशर को लगाएंगे। स्प्रिंग वॉशर को लगाने के बाद नट लगाएंगे। उसके बाद में इस सेफ्टी वाली पिन को लगा देंगे। ये पिन बहुत ही ज़्यादा अति आवश्यक है, क्योंकि किसी कारण से नट बोल्ट यदि लूज़ रह गया तो लूज़ होके ये बाहर ना निकले, तो इससे प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सेफ्टी के लिए है। इसको बाद में इस प्रकार से इसे फैला देते हैं, चौड़ा कर देते हैं। इस प्रकार से इसको फैला दिया जाता है। ये देखिए, ये हमने इसको फैला दिया है। इसको अभी हम लूज़ रखेंगे, यानी कि ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम सीलिंग में इसको लगाएंगे तो जो हमारी सीलिंग में जो रॉड रहती है, क्लैंप रहता है, क्लैंप में इसको जब हम फंसाते हैं तो इस प्रकार से, तो ऊपर साइड में फिर ये आता है इस प्रकार से। तो इसको थोड़ा सा लूज रखना पड़ता है, और इसको भी पिन भी बाद में हम लगा सकते हैं। ऐसे करके ये लास्ट में ऐसे ये इस प्रकार से आ जाता है। सीलिंग में जो रॉड रहती है, हैंगिंग रॉड, वो इस प्रकार से आ जाती है। तो यहाँ पे ये इस प्रकार से ये स्टड दिया हुआ है इसमें। बाकी कई कंपनी यहाँ पे नट बोल्ट वगैरह यूज़ करती हैं। ये इस प्रकार से ये ऐसे करके इस प्रकार से ये आ जाएगा। फिर यहाँ पे ये वॉशर लग जाता है। वॉशर लगने के बाद फिर ये क्लैंप आ जाएगा। यहाँ पर इस प्रकार से ये क्लैंप आ जाएगा। तो हमारा जो हुक में इस प्रकार से हमारा सीलिंग फैन हैंग हो जाएगा। ये जो रबर है ये डैम्पिंग का काम करती है, नॉइज़ वगैरह को
वाइब्रेशन वगैरह को मतलब कम रखती है, और बॉडी में किसी कारण से करंट वगैरह आ जाए तो ये पूरी हमारे घर में जो रॉड है उसमें यानी पूरे घर में करंट ना फैले, उससे भी सेफ्टी रखती है। अब इसके बाद में टांगने के पहले यहाँ पे हम ब्लेड, जैसे इसमें 3 ब्लेड दी हुई हैं, किसी किसी फैन में 4 ब्लेड रहती हैं, तो उनको आप इस प्रकार से ब्लेड को ऐसे करके ब्लेड को इस प्रकार से बोल्ट से इसको ऐसे टाइट कर देंगे। तो इस प्रकार से हम तीनों ब्लेड लगा के उसके बाद फिर इसको हम हैंग करेंगे। ये हमारा लास्ट में, सबसे लास्ट में, यानी ये सबसे लास्ट में ये लगाएंगे हम रबर वगैरह, ये स्टड सबसे लास्ट में लगाएंगे। जो हमारा हैंगिंग जो हुक रहता है सीलिंग में, उसमें उसको उसमें टांगने के बाद में फिर ये ऊपर से ये लगता है इस प्रकार से, तो इसमें ये हैंग हो जाता है यहाँ पर। तो इसको बाद में फ़ैन लगाने के बाद, ये कनेक्शन करने के बाद, सीलिंग में जो हमारे कनेक्शन रहते हैं वहाँ पे आप ये फेस न्यूट्रल सप्लाई आप ये लगा दीजिए। तो इस प्रकार से सीलिंग फैन का इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।